अस्सलाम वालेकुम। मैं इधर आया था सीपीटी में। मेरी कमर में बहुत तकलीफ़ थी और यहाँ पर आकर मैंने 6 सेशन मेरे हुए हैं। स्टाफ बहुत अच्छा था, वेरी हेल्पफुल। डॉक्टर साहब ने बड़ी हेल्प की है और ये मुझे 2 दिन लगे हैं इसमें और अब मैं काफ़ी बेहतर महसूस कर रहा हूँ। जिस तकलीफ़ से मैं आया था अब वो मुझे तकलीफ़ नहीं है। काफ़ी मैं मतलब ये कि मैंने बेहतरी महसूस की है और डॉक्टर साहब ने मुझे एक्सरसाइज वगैरह के भी बताया, विच आई एम श्योर कि वो काफ़ी हेल्प करेंगी मेरे लिए।